राधे राधे एवरीवन, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल डिवाइन नेचर के। आपने कभी नंदी महाराज को सोते हुए देखा है और कभी देखा है किस तरह से वे अपने फेस को फर्नीचर बनाते हैं और नाक से शू शू की आवाज करते हैं? मुझे पता है आप लोगों ने नहीं देखा होगा, इसीलिए ये वीडियो लेके आई हूँ मैं आप सभी के लिए। तो चलिए देर ना करते हुए पहुंचते हैं एक क्यूट से यंग बुल के पास। अब मैं रहूंगी चुप और आप सुनिए ध्यान से ये आवाज। Yeah.